बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुजाहिद हेल्थ केयर चैनल में आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आज हम जिस होम्योपैथिक मेडिसिन का जिक्र करेंगे इसका नाम है इलियम सीपा। यह होम्योपैथिक मेडिसिन रेड ओनियन से बनती है। इसके सिम्टम्स भी कुछ ऐसे ही नज़र आते हैं जैसे प्याज को काटने हुए चेहरे पर सिम्टम्स महसूस होते हैं, यानी नाक से पानी, आंखों से पानी, छींकें वगैरह वगैरह। ये कफ, कोल्ड, एलर्जी, छींके लाइक नेजल पल्प में बहुत अच्छा रोल अदा करती है। स्पेशली ये हमारे सर से लेकर लंग्स तक बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट देती है। हेडेक, ज़ुकाम, नाक से तेज़ाबी, जलन वाला पानी और आंखों से सादा पानी का आना, ज़ुकाम के साथ छींकें, ये इस मेडिसिन के लीडिंग सिम्टम हैं। ये जो ज़ुकाम है ये रात में और गर्म कमरे में इसके सिम्टम ज़्यादा हो जाते हैं और ओपन एयर कोल्ड में मरीज सुकून फील करता है। जब आप महसूस करें कि ज़ुकाम हलक में गिर रहा है, साथ शदीद खांसी है, नाक से तेज़ाबी जलन वाला पानी और साथ समटाइम नाक और ऊपर वाला होंठ इस पानी के लगने से छिल रहा है या छिल गया है, तो इलियम सीपा ही मेडिसिन सेलेक्ट होगी। लास्ट में इसका खाने का और पोटेंसी का तरीका भी बताता हूँ। स्टार्ट में आप इलियम सीपा 30 पोटेंसी यूज़ करें, लाइक सुबह दोपहर शाम 5 से 10 कतरे पानी में लेकर इस्तेमाल करें तो बहुत जल्द अफाका मिल जाता है। अगर देखा है कि तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो आप 30 पोटेंसी हर 4 घंटे के बाद भी यूज़ कर सकते हैं, यानी 4 घंटे के बाद इसको रिपीट कर सकते हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्द अफाका मिल जाता है। तो ये थी इलियम सीपा जिसका आज हमने जिक्र किया है। इंशाल्लाह नेक्स्ट मेडिसिन के साथ जल्द हाजिर होंगे। अल्लाह तबारक ताला हमें आजी, शुक्रगुजारी, माफ़ी, शिफा और दूसरों के लिए नफ़ा पहुँचाने वाला बनाए। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।